दोस्तों ये है बुलेट 350 और इसमें बहुत ज़्यादा टैपिक नॉइज़ की आवाज़ आ रही थी। आपने देखा होगा कई बार बुलेट बाइक को स्टार्ट करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा टक टक की आवाज़ आती है। वो आवाज़ इसके जो हाइड्रोलिक पंप हैं, ये जब इनका प्रेशर ख़त्म हो जाता है, लूज हो जाते हैं, तब इनकी वजह से इसमें आवाज़ बन जाती है। अब ये मैं दोनों नए डाल रहा हूँ और आप देख सकते हैं कि ये मेरे पास दोनों नए रखे हुए हैं जेन्युइन रॉयल एनफील्ड के। उसके लिए पहले आपको ये लॉक पत्ती खोलनी पड़ती है अंदर से, और फिर इसके बाद ये 2 पिन निकलती है, फिर ये डलते हैं। इनको डालने के बाद ये दोनों पीस नए डलते हैं। इनको डालने के बाद इसका टैपिक नॉइज़ साउंड बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और बाइक का साउंड बिल्कुल साइलेंट हो जाएगा। सिर्फ आपको इसमें साइलेंसर की धुक धुक की आवाज़ आएगी। इस तरीके से आप टैपिक नॉइज़ का साउंड ख़त्म कर सकते हैं।